आ आ आ आ आ ओए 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 आ वो खुला करके सो रहा था ना मैं उस दौरान कर दिया होगा उन्होंने काम करा। भाई बोला हुआ है मैंने टाउन में 70 रुपये डाले। मैंने वो जाल को बताया कि जाल में पड़े हैं 2 कबूतर, एक घाघरा ठेरा उधर दोराई पे उसने ले ले। मैंने यार ले लेंगे। मैंने बोला हाँ वो 1800 रुपये मांग रहा है घाघरे ठेरे के, 1500 रुपये फाइनल कर रहा है, इससे कम नहीं दूंगा। दूसरे के 1400 रुपये मांग रहा है, 1200 रुपये हम ले, हमको चाहिए ही नहीं। बोले पड़ा है दोस्त को, हम क्या करेंगे। माशाल्लाह सही है, सही है। ये लो 1 मिनट दिया भाई, हिम्मत कर रहा है वो नहीं हमारा तो बोला वो छोड़ा भी भाई कौन सा गाना वापस आ गया। वो ये वहाँ से बोगी चिल्ला रहे हो, क्या खिला रहे हो, कौन सा दाना खिला रहे हो, कबूतर ही नहीं जा रहा वहाँ पर। तो दीवाने हैं इसके। आ गए ना, आ गए। हाँ कुछ ऐसा नहीं अरे 25 करोड़ उड़ा रहे थे बता रहे आप कुछ भैया। उसको भी बिठा लिया, कबूतर देखते ही बिठा लिया। 200 कबूतर 300 कबूतर जैसे आ गई। वकार भाई को बहुत शौक है कबूतरों का भाई।
मेरे को तो पहले गिरनी में नहीं पाले होते मैंने। रात को आप सीधे कोरमा लाए पकवान बेगम साहब ने पका लिए। तो मैंने ये क्या करे तुम्हें जाएंगे आएंगे वैसे बड़े जोरों में बड़े थे जोर में। नहीं, अब जुम्मे को पकाते हैं। ऐसे थोड़ा थोड़ा जमा करता है बात चीज़ खाने की। तो जमा करके पाए हुए जमा करके मेरे को देना ना। अगर भाई असली बात ये ले आके हमें टूटियाँ बना के नरोड़ी जमा कर रहा था, बोला भी था मैंने यार वो वहाँ भेजने थे मेरे को। नली को यूँ धोड़ो मुझे तो भरी में निकल रही थी तो हमारी टोकरियाँ खाली हो जाती। नहीं अभी जमा करना भी देना यार, खरीदूंगा। वहाँ है ना 4 किलो के करीब जो है ना। 4 पाए वहाँ है वो सारे बोलते हैं यार पका पाए। भैंस के हो, भैंस के पाए। हाँ आज महंगे आ रहे हैं सभी। हाँ तो 25 पूछेंगे नौ खाल अलग हो जाती है, पाए नहीं ये देखना होता है। भर के जूता निकल रहा और हमारे उठाओ टूटे। क्या हाल है? इसको ये बता रहे हैं ना, यहाँ 2 बजे तक कहीं बैठा हुआ था, इसको होली भी कर लीजिए। उसी वक्त चले जाता ना तब्बा, तो इंजेक्शन लगता है वो लगवा लेता और